मैंने इसको चेंज करके देख लिया तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और ज़्यादा किसी भी साइड से आप लगा सकते हैं, ऐसे ऐसे दोनों साइडों सेम होती है। अपनी कार अभी फाइनल है भाई, कोई किसी तरह की आवाज़ नहीं आ रही है, इंजन एकदम स्मूथ चल रहा है, कोई टाइमिंग शाइमिंग की कोई साउंड नहीं है। मैं फ़ारूक आरसी सऊदी अरब दम्माम से स्वागत करता हूँ आपका एक और नई वीडियो में। ये वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है। फोर्ड V6 4.0 लीटर स्वॉग इंजन का रिलेटेड है, तो वीडियो को ज़रूर देखें पूरा। ये वही माउंटेनियर है जो कुछ दिन पहले मैंने इसका इंजन लगाया था। अभी इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है कि इसका जो है आगे से फ्रंट से जो है वो टाइमिंग की साउंड आ रही है। अब आप कोल्ड स्टार्ट करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे ही 10-15 मिनट होते हैं इंजन वार्म अप होता है तो एक अजीब तरह की साउंड आनी शुरू हो जाती है, जैसे टाइमिंग की कैसेट टूट गई हो इसकी, या फिर कोई डीजल इंजन चल रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह की साउंड आ रही है। वैसे इंजन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मिसिंग वगैरह नहीं है, बस यही साउंड का मसला है। तो उसके लिए सबसे पहला जो होता है इसका स्टेप वो लेना होता है, ये टेंशनर जो है इसको चेंज करना होता है। तो मैंने इसको चेंज करके देख लिया तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा और ज़्यादा ख़राब हो रहा था। ठीक है, तो अब नेक्स्ट स्टेप आता है कि इसका जो है ऑयल प्रेशर का इशू है। कहीं ना कहीं से या तो ऑयल प्रेशर लीक है इंजन के अंदर से, प्रॉपर ऑयल प्रेशर नहीं आ रहा है यहाँ तक टेंशनर तक इस पर, या फिर ऑयल पंप जो है इसका वीक है। तो अभी मैं देखता हूँ, सबसे पहले ऑयल पंप का ही चेक करना होगा कि इसका कोई जो स्टेनर है ये कुछ कचरा तो नहीं आ गया उसके अंदर। तो पहले उसको देखता हूँ खोल के, और फिर अगर वो ठीक है तो फिर उसके बाद में क्या करना है कि इसका जो है ऑयल पंप रिप्लेस करना पड़ेगा। और ऑयल पंप खोलने के लिए इसकी लगभग पूरी दुनिया खोलनी पड़ेगी, तो काफ़ी मुश्किल काम है, लेकिन कोई नहीं, स्टेप बाय स्टेप करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि इस तरह की अगर प्रॉब्लम आए तो आप किस तरह से उसको हैंडल करेंगे। तो पहले इस टेंशनर चेंज करके देख लेंगे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा तो फिर चेंज करते हैं इसका ऑयल पंप वगैरह और चेक करते हैं। इसको खोलने के लिए भाई आपको इसके नीचे की पूरी दुनिया खोलनी पड़ेगी। ये देखो, पूरा आपने फ्रंट डिफरेंशियल खोलना पड़ेगा, इसका फ्रंट डिफरेंशियल खोलना पड़ेगा, पूरा क्रॉस मेंबर खोलना पड़ेगा, और स्टीयरिंग भी नीचे किया है मैंने खोलकर दोनों बोल्टों से फ्रंट से, क्योंकि निकल नहीं रहा था वो आगे जो टाइमिंग का वो है बैलेंसर का टेंशनर है उसमें जो है फंस रहा था। तो बहुत सारा सामान इसका खोलना पड़ा, तब कहीं जाकर इसका जो है ये ऑयल पंप बाहर निकला है। स्टेनर वगैरह तो क्लीन है, कोई इतना इशू नहीं है, लेकिन हो सकता है ये ऑयल पंप ही वीक हो। तो मैंने नया ऑयल पंप मंगा लिया है, ये ऑयल पंप आ गया मेरा। अभी मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ, ऑयल पंप लगाता हूँ और फिर देखता हूँ कि कैसी जो है साउंड है इंजन की, और सब ठीक ठाक है नहीं है। अगर इसके बाद में भी सेम प्रॉब्लम आ रही तो फिर इंजन के जो बुशेस वगैरह होते हैं ना, जो सेंट्रल शाफ्ट होती है, फिर उसका इशू हो सकता है। लेकिन इसको करके देखते हैं चेक, इंशाल्लाह हो जाएगा ठीक, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो लगाता हूँ मैं इसका ऑयल पंप। इसका ऑयल पंप जो है वहाँ से ड्राइव शाफ्ट से जो है वो दिख रहा है होल, वहाँ से जो है ड्राइव शाफ्ट से ऑपरेट होता है, यहाँ पर खिंच जाता है, ड्राइव शाफ्ट होती है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे उसको जो है इंस्टॉल करना है। तो ये है भाई इसका नया पंप, लेकिन इसमें भी देखो इसके फेस में कितना ड्रामा है। देखो ये दिख रहा है छोटे छोटे डॉट, ये स्क्रैचेस निशान, ये इसका फेस ख़राब है। इस पर कोई गैस्केट वगैरह तो होता नहीं है, तो इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखना है। इसका फेस एकदम फ्रेश था पुराने वाले का। यहाँ पर कोई सिलिकॉन वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि फेस बिल्कुल एकदम परफेक्ट होता है। लेकिन देखो इसमें कुछ ऐसा है जैसे कुछ चोटें लगी हुई हैं ऑलरेडी। तो अभी मैं इसको रेक माल से थोड़ा फ्रेश करता हूँ, फिर उसके बाद लगाऊंगा, नहीं तो यहाँ से जो है ऑयल जो है लीक होगा। अब इसमें सिलिकॉन लगाने का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि प्रेशर की जगह है, कितनी सिलिकॉन लगा तो बाहर निकल देगा, इसलिए फेस ही इसको बराबर करना पड़ेगा। बस ऐसे ही यहाँ पर ये टाइट हो जाता है। क्लीन तो सब कर लिया, अभी बस इसी को लगाने वाला था, तो खोल कर देखा तो इसमें यह फड्डा निकला। तो अभी इसको पहले फ्रेश करता हूँ मैं रेक माल से, फिर उसके बाद लगाऊंगा। नए पंप में बताइए प्रॉब्लम है।
तो एक एक चीज़ बहुत अच्छे से चेक करके लगानी है आपने। तो इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे और इसको घुमा लेंगे। ये इसकी शाफ्ट होती है, ये किसी भी साइड से आप लगा सकते हैं, ऐसे ऐसे दोनों साइडों से सेम होती है। फेस मैंने थोड़ा सा फ्रेश कर लिया है इसका, और इस तरह से जो होल है आप देख रहे हैं, केयरफुली इस होल में इसको शाफ्ट को डालेंगे और ऐसे ऑयल पंप को यहाँ पर टाइट कर देंगे। इसके बोल्ट है, हल्का हल्का मिलाएंगे पहले दोनों को बराबर, फिर टाइट करेंगे। तो अपनी कार अभी फाइनल है भाई, कोई किसी तरह की आवाज़ नहीं आ रही है, इंजन एकदम स्मूथ चल रहा है, कोई टाइमिंग शाइनिंग की कोई साउंड नहीं है। तो अगर कोई इस तरह का फॉल्ट आता है आपके सामने तो उसका प्रोसेस यही है, आप इस तरह से उसको रिसॉल्व करें। और अगर इसके बाद भी कुछ प्रॉब्लम है तो फिर इंजन की जो सेंट्रल शाफ्ट होती है, जो दूसरे हेड को ऑपरेट करती है, उसकी टाइमिंग चेन उस पर लगी होती है, उसके बुशेस वगैरह ख़राब हो गए होंगे। अगर इसके बाद भी सही नहीं हो तो, अगर यहाँ तक कहानी करने के बाद अगर आपकी कार सही हो जाए तो कॉन्ग्रेचुलेशन। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आई आपको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ में। एंड फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।